हेलो किड्स, वेलकम टू आवर चैनल जेक्ट एकेडमी। आज हम सीखेंगे 20 एनिमल्स के नाम इंग्लिश और हिंदी में। तो चलिए शुरू करते हैं। ये देखो किड्स, ये डॉग है। इसे हिंदी में कुत्ता कहते हैं। कुत्ता बहुत वफादार होता है। कुत्ता एक पालतू जानवर होता है। ये देखो किड्स, ये कैट है। इसे हिंदी में बिल्ली कहते हैं। बिल्ली म्याऊ म्याऊ करती है। बिल्ली दूध पीती है। ये देखो किड्स, ये कौ है और इसे हिंदी में गाय कहते हैं। गाय दूध देती है। गाय का दूध हम लोग पीते हैं। गाय बछड़ा देती है। गाय गोबर देती है। ये देखो किड्स, ये बफेलो है और इसे हिंदी में भैंस कहते हैं। भैंस काले रंग का होता है। भैंस का दूध गाढ़ा होता है। भैंस गोबर देता है जिससे जलावन होता है। ये देखो किड्स, ये गौट है। इसे हिंदी में बकरी कहते हैं। बकरी हरेक रंग की होती है। बकरी दूध देती है। बकरी घास खाती है। ये देखो किड्स, ये सीप है और इसे हिंदी में भेड़ कहते हैं। भेड़ की रुई से कम्बल बनाया जाता है। ये देखो किड्स, ये हॉर्स है और इसे हिंदी में घोड़ा कहते हैं। घोड़ा मजबूत होता है। घोड़ा वाहन के काम आता है। ये देखो किड्स, ये एलिफेंट है और इसे हिंदी में हाथी कहते हैं। हाथी विशाल जानवर होता है। हाथी जंगलों में रहा करता है। हाथी झुंड में चलता है। ये देखो किड्स, ये लायन है। इसे हिंदी में शेर कहते हैं। जंगल का राजा शेर होता है। शेर बहुत बहादुर होता है। बहुत विशाल होता है। ये देखो किड्स, ये टाइगर है। इसे हिंदी में बाघ कहते हैं। हमारे देश का राष्ट्रीय पशु बाघ है। ये देखो किड्स, ये बियर है और इसे हिंदी में भालू कहते हैं। भालू जंगलों में पाया जाता है। भालू काले रंग का होता है। ये देखो किड्स, ये मंकी है और इसे हिंदी में बंदर कहते हैं। बंदर पेड़ पे रहा करते हैं। बंदर केला खाता है। ये देखो किड्स, ये डियर है और इसे हिंदी में हिरन कहते हैं। हिरन बहुत फुर्तीला होता है। हिरन बहुत तेज दौड़ता है। ये देखो किड्स, ये कैमल है और इसे ऊंट कहा जाता है। हिंदी में रेगिस्तान का जहाज ऊंट को कहा जाता है। ये रेगिस्तान में पाया जाता है। ये देखो किड्स, ये जेब्रा है और इसे हिंदी में जेब्रा कहते हैं। जेब्रा भी एक प्रकार का घोड़ा जैसा ही दिखता है। जेब्रा के शरीर पर डिजाइन होता है जो बहुत सुंदर दिखता है। ये देखो किड्स, ये जिराफ है और इसे हिंदी में जिराफ कहते हैं। जिराफ का गर्दन बहुत ऊंचा होता है और ये जंगलों में पाया जाता है। जिराफ पेड़ से पत्ते तोड़ के खाते हैं। ये देखो किड्स, ये वोल्फ है और इसे हिंदी में भेड़िया कहा जाता है।
भेड़िया बहुत तेज होती है, बहुत चालाक होती है। ये देखो किड्स, ये रेबिट है और इसे हिंदी में खरगोश कहा जाता है। खरगोश दिखने में बहुत सुंदर होता है। खरगोश सफेद रंग का होता है। खरगोश गाजर खाता है। ये देखो किड्स, ये याक है और इसे हिंदी में याक कहा जाता है। ये बर्फीले जगह में पाया जाता है, मुख्यतः लद्दाख में पाया जाता है। तो चलो बच्चों जल्दी जल्दी दोहरा लेते हैं। डॉग, कैट, कॉ, बफलो, गॉट, शेप, हॉर्स, एलिफेंट, लायन, टाइगर, बियर, मंकी, डियर, कैमल, जेब्रा, फॉक्स, wolf, rabbit, yak. Thank you for watching video.